हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम रिव्यू करने वाले हैं डॉलिंस की कंप्लीट रेंज ऑफ माइक्रोवेव। डॉलिंस में जो जो मॉडल्स आते हैं सब इधर डिस्प्ले में लगे हुए हैं। ये 20 लीटर का साइज़ है, खाना गरम ग्रिल दोनों करता है। ये आपको सिर्फ और सिर्फ मिलेगा 24,000 रुपये में। ये सिर्फ खाना गरम करता है, डिजिटल पैनल के साथ है। ये आपको मिलेगा 19,500 रुपये में। ये आपको मिलेगा 20,000 रुपये में। सिर्फ खाना गरम करता है। अगर बेकिंग के ऑप्शन के साथ चाहिए, खाना गरम भी करे, ग्रिल भी करे, प्रॉपर बेकिंग भी करे, तो ये ऑप्शन है 3 in 1 ऑप्शन के साथ आता है। ये आपको सिर्फ और सिर्फ मिलेगा 40,000 रुपये में। ये आपको मिलेगा 17,500 रुपये में। ब्लैक कलर में है, खाना गरम करेगा। ये भी खाना गरम करने का है, साइज़ थोड़ा बड़ा है, लीटर्स बड़े हैं इसके। 24 लीटर्स के अंदर ये आपको 27,000 रुपये का मिलेगा। ये 22 लीटर का, ये आपको 24,000 रुपये का मिलेगा। 15,000 रुपये का भी एक माइक्रोवेव आता है डॉलिंस के अंदर, ये लेते हैं। ये भी 20 लीटर का, ये भी आपको 15,000 रुपये मिलेगा, सिर्फ खाना गरम के ऑप्शन के साथ है। ये गरम ग्रिल दोनों है। ये आपको पड़ेगा 34,000 का। मिलेगा कहाँ से? सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा एसएन इलेक्ट्रॉनिक्स से। इस रेट्स में एक्चुअल प्राइस तो बहुत ज़्यादा है। आप आएँ, विज़िट करें। और विज़िट कैसे करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी शॉप एड्रेस, लोकेशन, नंबर सब मिल जाएगा। हमसे कांटेक्ट करें और आएँ और डिस्काउंटेड प्राइस पे चीज़ें लेके जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।